अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त नईम शहज़ाद। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी व्यूअर से दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बराबर में दिए गए घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो जी दोस्तों, चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको रेफ्रिजरेटर के कंप्रेसर का पंप चेक करने का तरीका डिटेल के साथ बताने जा रहे हैं। मेरे पास इस वक्त 3 कंप्रेसर हैं और इनको मैंने ऑलरेडी जो है वो चार्जिंग वाल जो है वो वेल्ड किए हुए हैं ताकि आपका टाइम ज़्यादा ना लूँ। ठीक है दोस्तों, मेरे पास इस वक्त 3 कंप्रेसर हैं। तीनों में अलग अलग टाइप का मसला है, अलग अलग पंप का फ़ॉल्ट है, तो मैं आपको तीनों टाइप जो है दिखाऊंगा। ठीक है जी दोस्तों, कंप्रेसर का पंप चेक करने से पहले आपको यहाँ पे एक चीज़ की वजाहत करता चलूँ कि कंप्रेसर का पंप चेक करने के लिए हमेशा हाई प्रेशर की गेज यूज़ होती है। सही है, कंप्रेसर को 500 PSI तक का पंप बनाना चाहिए। ठीक है, जो कंप्रेसर 500 PSI तक का पंप बनाएगा दैट्स मीन वो बिल्कुल परफेक्ट है। इसके अलावा अगर कोई कंप्रेसर पूरा 500 पंप प्रेशर नहीं बनाता तो 400 से 450 तक भी प्रेशर चलता है, नो प्रॉब्लम। लेकिन अगर इससे ज़्यादा कंप्रेसर का पंप डाउन होगा तो वो फिर दोस्तों उसका अफेक्ट कूलिंग के ऊपर वादे तौर पे आएगा, यानी कि वो लेड जो है ना वो आइस बनाएगा। ठीक है, बर्फ़ बनाने की उसकी जो है ना टाइमिंग बहुत ज़्यादा वो लेगा। ठीक है, तो लिहाजा हम फिर अवॉइड ही करते हैं, मतलब कम से कम 400 पंप होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो इसी तरह वो बैक भी नहीं होना चाहिए, मैं आपको पहले भी क्लियर कर चुका हूँ। ठीक है, बाकी 200 या 300 तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा। ठीक है, एटलीस्ट कंप्रेसर का पंप 400 होना चाहिए। 500 हो तो बहुत ही अच्छी बात है। इसके अलावा बैक भी नहीं हो, बहुत माइनर अगर रफ्तार से वो बैक हो रहा है तो वो भी चल जाएगा, लेकिन अगर फास्ट तरीके से बैक हो रहा है तो वो बिल्कुल भी नहीं चलेगा। तो जी दोस्तों, उम्मीद है कि यहाँ तक आपको बिल्कुल अच्छी तरह से समझ आ गई होगी। तो चलते हैं अपनी कंडीशन नंबर 1 की तरफ। दोस्तों, पहली सूरत हाल में इस तरह का मामला है कि अभी मैंने ये देखें कंप्रेसर के साथ मीटर लगाया हुआ है और अभी मैंने इसकी पावर को ऑन कर दिया। आपको नज़र भी आ रहा है 0.7 ले रहा है ये, यानी कि कंप्रेसर स्टार्ट हो चुका। ठीक है, वाइब्रेट भी कर रहा है ये। लेकिन दोस्तों ये बिल्कुल भी प्रेशर जो है वो प्रोड्यूस नहीं कर रहा, यानी कि ये प्रेशर बिल्कुल भी नहीं बना रहा, यानी ये बिल्कुल ज़ीरो है कंप्रेसर। ठीक है, हालांकि ये चल रहा है, आपको मीटर के ऊपर वादे तौर पे मैंने आपको दिखाया भी है, इंडिकेट भी किया आपको। ठीक है, दोबारा भी देख लें, ये अभी भी 0.7 ले रहा है, यानी इसकी मोटर चल रही है लेकिन इसका पंप काम नहीं कर रहा, तो ये बिल्कुल ज़ीरो है। तो इसको मैं साइड पे कर देता हूँ। चलते हैं कंडीशन नंबर 2 की तरफ। अब दोस्तों ये मेरे पास ये दूसरा कंप्रेसर है। पहले वाला कंप्रेसर तो आपके सामने उसने बिल्कुल भी पंप नहीं बनाया, तो वो भी एक कंडीशन आ सकती है। दूसरी कंडीशन में दोस्तों आपको दिखाने जा रहा हूँ। अभी मैं इसके साथ इसकी लाइन को कनेक्ट कर लेता हूँ और वॉल को बंद कर लेता हूँ। अब मैं इसको दोस्तों ऑन करने लगा हूँ। कंप्रेसर ऑन हो गया और आप देख सकते हैं कि ये गेज के ऊपर प्रेशर बहुत तेज़ी से बना रहा है। अब दोस्तों मैंने इसको ऑफ़ कर दिया और अब आप ये देखें कि ये कंप्रेसर ऑफ़ होने के बाद अपना प्रेशर जो है वो बैक कर रहा है। ठीक है, अपने प्रेशर को ये रोक नहीं सका। ऑफ़ होने के बाद ये प्रेशर को रुकना चाहिए। अब सवाल ये होता है कि ये फिर क्या फ़ॉल्ट है या इसको क्या नाम देंगे? तो दोस्तों इसको हम बोलेंगे कि ये कंप्रेसर प्रेशर बैक कर रहा है। ठीक है, यानी कि ये कंप्रेसर बैक है। तो दोस्तों ये कूलिंग बिल्कुल भी नहीं करेगा क्योंकि ये बहुत फास्ट तरीके से बैक हो रहा है। ठीक है, अगर ये बहुत स्लो बैक होता तो वो चल जाता, तो ये बिल्कुल भी नहीं चलेगा, हत्ता कि ये बिल्कुल ज़ीरो तक आ जाता है। ठीक है, तो ये फुली बैक कंप्रेसर है, यानी ये भी बेकार है। तो चलते हैं दोस्तों अपनी कंडीशन नंबर 3 की तरफ। दोस्तों एक बात और क्लियर करता चलूँ कि हाई प्रेशर की गेज यूज़ होती है पंप चेक करने के लिए। 500 तक PSI तक इसका प्रेशर होता है। काम करने वाले सभी दोस्तों को पता है कि ये पंप चेक करने में 500 PSI की गेज इस्तेमाल होती है हाई प्रेशर की।
तो अभी मैं इसको भी कनेक्ट कर लेता हूँ। कंप्रेसर ऑन कर दिया मैंने और अब मैं इसका वाल्व भी क्लोज़ कर लेता हूँ ताकि मालूम कर सकूँ कि इसका पंप क्या कर रहा है। तो जी दोस्तों, बहुत तेज़ी से ये भी जा रहा है और ये 500 तक इसने प्रेशर बना लिया अपना। अब मैंने इसको ऑफ़ कर दिया। अब देखना ये है कि क्या ये वापस जाता है, प्रेशर बैक करता है कि नहीं। तो ये बैक नहीं कर रहा। ठीक है दोस्तों, तो दैट्स मीन कि ये कंप्रेसर हमारा ओके है। इसने 500 पंप भी बनाया और बैक भी नहीं हो रहा और यहाँ से भी ये कोई प्रेशर बैक नहीं मार रहा। और अभी देख लेते हैं दोबारा कि मीटर के ऊपर भी इसका प्रेशर तो नहीं डाउन हुआ। तो अभी तक इसका प्रेशर 500 के ऊपर स्टिल खड़ा है। ठीक है दोस्तों, तो ये बिल्कुल ओके। तो जी दोस्तों, मैं दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ। हमने 3 कंप्रेसर चेक किए। कंडीशन नंबर 1 में कंप्रेसर की मोटर चल रही थी लेकिन उसका पंप बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था, ज़ीरो था। ठीक है, तो वो भी बेकार था। कंडीशन नंबर 2 में हमारे पास कंप्रेसर ने 500 psi तक का प्रेशर बनाया हाई प्रेशर की गेज पे और वो फुली तौर पे बैक जा रहा था और फास्ट तरीके से जा रहा था, लिहाजा वो भी रिजेक्टेड है। कंडीशन नंबर 3 में हमने जो चेक किया उसने हाई प्रेशर की गेज के ऊपर ना सिर्फ 500 psi का प्रेशर बनाया बल्कि ऑफ़ करने के बाद भी प्रेशर बैक नहीं गया। दैट्स मीन कि वो बिल्कुल परफेक्ट था। उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो भी आपको बहुत पसंद आई होगी। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह नेगेबान।